रात भर खांस रहा था। जा जाकर मेरे बाटले से 2 घूंट मार ले जा। क्यों, दारू पीने से खांसी चली जाएगी क्या? वेट, शायद दारू पीने से खांसी नहीं जाएगी। और उनका क्या, जो दारू पीते ही नहीं है। तो आपको करना है योगासन, जो कि क्रॉनिक आपका जो हमेशा के लिए कुछ लोगों को एलर्जी रहती है, कॉफ, कोल्ड, और जो कॉमन कोल्ड जो सर्दियों में या फिर बारिश के दिनों में होता है, तो उसके लिए आपको ये आसन करने हैं। लर्न दिस।